क्या आपको पता है इस दुनिया में सबसे तेज आवाज निकालने वाला जानवर कौन सा है? अगर आपको नहीं पता तो मैं बताता हूँ कि इस एक ब्लू व्हेल की आवाज इतनी तेज होती है कि उसे 800 किलोमीटर दूर से भी सुना जा सकता है। और ब्लू व्हेल की इतनी तेज आवाज का रीजन बताया जाता है कि इसकी वॉइस बहुत डीप और इसकी फ्रिक्वेंसी 14 हर्ट्ज तक पहुँच जाती है। साथ ही इनका साउंड 180 डेसिबल तक कई बार पहुँच जाता है, जिसकी वजह से इन्हें काफी दूर से भी सुना जा सकता है।